गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, वेलकम टू यूट्यूब चैनल जीसी हाई स्कूल। बच्चों, आज आपके लिए हम इंग्लिश में लेकर आए हैं वर्क फन। बच्चों, आज डेट है 21/4/2020 और हमारा डे है बच्चों ट्यूसडे। तो लेट्स स्टार्ट बच्चों। हमारा क्वेश्चन है मैच द फ्लोइंग एंड पुट ई। बच्चों, लास्ट वीडियो में हमने साउंड ऑफ ई किया था, उसी पुट ई को हमने ब्लैंक्स में स्पेस में फिल करना है। लेट्स स्टार्ट। लुक एट पिक्चर केयरफुली, दैट इज हैन। तो वेयर इज हैन? HEN, हैन। मैच द हैन, HEN, हैन। नेक्स्ट पिक्चर हमारी पिक्चर बेड। वेयर इज बेड? BED, बेड। मैच द बेड, BED, बेड। नेक्स्ट है बच्चों नेट। हियर इज नेट, NET, नेट। मैच द नेट, NET, नेट। नेक्स्ट है बच्चों पेन, PEN, पेन। मैच द पेन। मैच द पिक्चर, करेक्ट वर्ड्स। नेक्स्ट है बच्चों लेग, LEG, लेग। मैच द लेग, LEG, लेग। नेक्स्ट है बच्चों की, KEY, की। मैच द पिक्चर फ्रॉम करेक्ट वर्ड्स, KEY, की। बच्चों, हमने इसमें क्या सीखा? हमने जो साउंड ऑफ ई है इनको फिल करके सभी में साउंड ऑफ ई, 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 हमने साउंड ऑफ ई को फिल किया और उसको उसकी करेक्ट पिक्चर से मैच किया। आपने बच्चों होमवर्क में क्या करना है, इसी वर्क फन को अपनी नोटबुक में ड्रा करके आपने भी साउंड ऑफ ई के पिक्चर्स को करेक्ट वर्ड से मैच करना है। ओके बच्चों, थैंक यू।